लिविंग और मैं हूं प्रतिमा। आज का वीडियो बहुत स्पेशल वीडियो है। एक तरह से कह सकते हैं कि आज का वीडियो विंटर स्पेशल वीडियो है। फ्रेंड्स, जैसे ही सीज़न चेंज होता है, स्पेशली विंटर सीज़न में सर्दी जुकाम बुखार सभी को होता है और अभी तो इतना ज़्यादा इन्फेक्शन फैल रहा है, तो हम हमेशा दवाइयों पर निर्भर नहीं रह सकते हैं। कुछ घरेलू उपाय, कुछ घरेलू नुस्खे हमें अपनाने ही पड़ते हैं, क्योंकि जो दवाइयाँ हैं वो साइड इफ़ेक्ट भी देती हैं, बट जो घरेलू नुस्खे अगर हम उनको अपनाते हैं तो वो साइड इफ़ेक्ट के तौर पे अच्छा इफ़ेक्ट ही हमारे लिए छोड़ती हैं। तो आज मैं ऐसे दो नुस्खे आपको बताने जा रही हूँ जो मैं हमेशा विंटर सीज़न में करती ही रहती हूँ। मैं अपनी बच्ची को कभी भी कफ सिरप नहीं देती हूँ, मैं आपको बताऊं, क्योंकि कफ सिरप या एंटीबायोटिक्स ज़्यादा देने से बच्चों की भूख भी ख़त्म हो जाती है और उसका साइड इफ़ेक्ट भी काफ़ी पड़ता है। तो मैं ऐसे दो चीज़ें जो आपको बताने वाली हूँ बहुत ही इफ़ेक्टिव है, आप उसको ज़रूर अपनाइएगा। इनमें से एक चीज़ जो है वो एक सब्ज़ी है। किस चीज़ की सब्ज़ी है वो मैं वीडियो के दौरान आपको बताऊँगी। तो वो सब्जी हो सकता है आपको अच्छी ना लगे शुरू में, तो शुरू में आप उसको मेडिसिन के तौर पे यूज़ करिए, कंज्यूम करिए। बाद में आपको वो इतनी अच्छी लगेगी सब्जी कि सारी सब्जियां जो आप बनाते हैं ना, उसमें से प्रोमिनेंट आपको उस सब्जी का टेस्ट आएगा, क्योंकि हम लोगों को तो वो सब्जी बहुत पसंद है। और ये दोनों चीज़ें जो है ये मैंने अपनी मदर इन लॉ से और सिस्टर इन लॉ से सीखी हैं, तो वो मैं आज आप सभी से शेयर करने जा रही हूँ। तो चलिए ये वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बनाएंगे ओटी। उसके लिए मैंने एक पैन ले लिया है और इसमें मैं ऐड करूँगी 1.5 कप दूध। ये दूध मैंने एक जन के हिसाब से लिया है, आप चाहें तो इसको बढ़ा भी सकते हैं और कम भी कर सकते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं दूध। तो मैंने अब गैस ऑन कर दी है। अब दूध थोड़ा सा गर्म हो जाएगा जब हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी पाउडर। मैं इसमें 1 चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं, लेकिन 1 चम्मच अगर आप डालेंगे तो ये ठीक रहेगा। इसको हम अच्छे से खौलने देंगे, क्योंकि इसमें हमें ऐड करना है जिंजर कुटा हुआ। पहले हम ऐड कर देंगे तो दूध फट सकता है, इसलिए हम इसे थोड़ा सा खौलने देंगे और उसके बाद ही हम जिंजर को ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, ये आप कभी भी पी सकते हैं, दिन में पिए या रात में पिए, लेकिन ध्यान रहे कि इसके बाद आपको पानी नहीं पीना है। अगर बहुत ही ज़्यादा प्यास लगी है तो आप गर्म पानी पी सकते हैं। तो अब मैं इसमें ऐड करूँगी जिंजर कुटा हुआ। आप जिंजर को ग्रेट करके भी डाल सकते हैं, लेकिन जिंजर थोड़ा सा ज़्यादा आपको डालना होगा। बस अब इसे हम खौलने देंगे। फ्रेंड्स, अदरक जो होता है वो नेचुरल पेन किलर होता है और हमारी बॉडी का पेन पूरा ख़त्म करता है, चाहे गले का पेन हो चाहे पेट का। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव होता है। हल्दी एंटीबायोटिक होती है, तो ये दोनों चीज़ें जो है वो बेटर सब्स्टिट्यूट है एलोपैथी मेडिसिन के। और जो हमने दूध 1.5 कप लिया है, इसको हमें 1 कप करना है उबालते उबालते। तो जब ये 1 कप हो जाएगा तब हम गैस बंद कर देंगे। तो देखिए आप, ये दूध उबल रहा है और बस इसके बाद हमें कुछ भी नहीं करना, इसे छान लेना है कप में और इसे हम गर्म ही पिएंगे, ठंडा करके इसे नहीं पीना है। तो अब हम इसमें मिलाएंगे गुड़, क्योंकि शक्कर जो है वो ठंडी होती है तासीर में, तो शक्कर हम नहीं डालेंगे। तो मेरे पास गुड़ के कुछ ग्रैन्यूल्स हैं, तो वो मैं मिला रही हूँ। आप गुड़ को कूट के डाल सकते हैं और कोशिश करिए कि लास्ट में आप गुड़ डालिए, क्योंकि शुरू में डालते हैं तो कई बार दूध फट जाता है। तो मैंने बस लास्ट में इसको मिला लिया है और अच्छे प्रकार से जब गुड़ घुल जाएगा तो मैं इसे छान लूँगी। तो देखिए, ये बहुत ही अच्छा इफ़ेक्टिव ड्रिंक बन गया है। इसे आप रात में दे दें अपने बच्चों को या सुबह दे दें। जब भी आप इसे पिलाएं, ध्यान रखें कि पानी आप ऊपर से ना दें। और अगर बहुत ही प्यास लग रही है तो गर्म पानी आप दे सकते हैं पीने के लिए।
नेक्स्ट हम लोग बनाने जा रहे हैं लहसुन की सब्जी। हाँ बिल्कुल सही सुना आपने, लहसुन की सब्जी बनाएंगे हम। तो मैंने कुछ लहसुन पील कर लिए हैं, आप देख सकते हैं। इसको मैं ग्राइंड करूँगी, ग्रेट भी कर सकते हैं आप। बहुत महीन हमें इसे नहीं पीसना है, इतना करना है कि ये ग्रेट जैसा हो जाए। तो मैंने इसे डाल दिया है ग्राइंडर में और इसको मैं ग्रेट कर लूँगी अच्छी तरीके से। और ये देखिए ढंटन ग्रेट हो गया है ये। इसी प्रकार से हमें रखना है, इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं मिलाना है अभी हमें। अब हम एक कढ़ाई या पैन जो भी आपको लेना है ले लीजिए और इसमें मैंने ऑयल ऐड कर लिया है। थोड़ा सा ज़्यादा ऑयल लेंगे क्योंकि लहसुन चिपकने लगता है जब हम इसे फ्राई करते हैं। तो अब हम इसमें लहसुन डालेंगे और जितना भी लहसुन है उसको बहुत जल्दी फ्राई हो जाता है, ये बहुत ही जल्दी बन जाती है सब्जी। और थोड़ी सी शुरू में आपको खाने में तीखी लगेगी, तीखापन रहता है इसमें प्रोमिनेंट, पर ये बहुत ही इफ़ेक्टिव होती है। इसको आप चटनी की तरह शुरू में खाएं मेडिसिन के तौर पर, और बाद में आप इसकी क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। जितना ज़्यादा आप इसको खाएंगे उतना जल्दी ये ठीक करेगी आपकी सर्दी और खांसी। तो आप देख सकते हैं ये तेल जो है छोड़ रहा है लहसुन। अब थोड़ा सा नमक हम ऐड करेंगे, ध्यान रहे कि नमक हम ज़्यादा इसमें ऐड ना करें। फ्रेंड्स, लहसुन में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, बहुत सारी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज होती है, ये कफ को ख़त्म करता है। तो आप इसका सेवन अगर ठंड में करते हैं तो ये बहुत ही फायदेमंद होता है। अभी मैंने इसमें हल्दी ऐड कर दी है, टर्मरिक पाउडर। और टर्मरिक पाउडर तो आप जानते ही हैं, मैंने पहले भी बताया है आपको कि ये बहुत ही इफेक्टिव होती है। थोड़ी सी मिर्च ऐड करेंगे और धनिया पाउडर, और इसमें हम थोड़ा सा पानी भी ऐड करेंगे ताकि सारे जो मसाले हैं वो अच्छी प्रकार से पक जाए। बस अब हम इसे जो है अपने हिसाब से सॉट करेंगे और थोड़ा सा पानी और मैं ऐड करूँगी क्योंकि ये काफ़ी गाढ़ी है, अभी पानी रिड्यूस भी होगा। और थोड़ा ढककर हम इसे पकाएंगे। बस इसकी कंसिस्टेंसी हमें ऐसी ही रखनी है जैसे कि आप देख रहे हैं। और देखिए फ्रेंड्स, फाइनली ये बन गई है, बहुत ही जल्दी बन गई। और इसे आप 1-2 दिन तक फ्रिज में भी रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। धनिया ऐड कर लिया है हमने ऊपर से और ये खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो आप भी बनाइए और खाइए और अपने बच्चों को खिलाइए, ये बहुत ही इफ़ेक्टिव होती है। और अगर आपको ये वीडियो मेरा अच्छा लगा है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और आपने ये सब्ज़ी और ये ड्रिंक बनाया कि नहीं ये भी मुझे ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स, होप कि आपको ये दोनों चीज़ें बहुत अच्छी लगी होंगी। अगर आपको अच्छी नहीं भी लगी है तो भी मैं आपसे कहूँगी कि ये दोनों चीज़ें आप ज़रूर बनाइए और अपने बच्चों को और आप खुद भी इसका ज़रूर सेवन करिए, क्योंकि ये बहुत इफ़ेक्टिव है। 1 दिन या 2 दिन में ही ज़ुकाम ठीक हो जाता है, बिलीव मी। मैं अपनी बच्ची पर ये चीज़ अच्छे से आजमा चुकी हूँ बचपन से ही उसके। सो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। मिलती हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। लेकिन हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, और शेयर और लाइक करना तो बनता है। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन, बाय बाय, टेक केयर।